वो साले देख के जो आएंगे। अबे कहाँ जा रहा है? गाड़ी लो लेके आ, तू तो कहाँ जा रहा है? गाड़ी ले लिया, उनका वेट कर रहा हूँ, वो जोन आएंगे ना। 2 बंदे बचे हैं अभी बस। नहीं नहीं साले, मैं देखा उसे येलो वाले बिल्डिंग में था। अबे मुझे तो गाड़ी में तो बैठा ले सीधा आके मेरे पर गाड़ी लेके खड़ा कर, गाड़ी में बैठ जा। साकेबा मुंह पार हो गया, वही मास जमा था। हां ले बोल जा। সবজি মুরগি খায়, একটা মই আচার মাচার দিয়ে পরোটা মরোটা রুটি মুরগি খা, ঠিক আছে? बंदे का फायर इधर से आया था ना। अब बोल बोल कहाँ गया? और जोन चल दे, 20 सेकंड बचा हुआ है। चल चल जोन, थोड़े साले को फोटो स्टेट। हां यस चैट बंद कर दो। जा बैठ। ये चाहिए बड़ी। ये वही बंदे हैं पीछे वाले। ये go चल रहा। কি বান্দা করছে? ওই দেখলে প্যাশনেলি বানায় না, নিমকিন বানায় না। কে যেগুলা খাস কি সে খাস? এই করব দিয়া নে তো হ্যাঁ সত্তু হ্যাঁ এসে वही ले रहा মশলা দে তোটা লিট্টি খাও লিট্টি है साला। কালকে হ্যাঁ শনিবারও আছে। হ্যাঁ লিট্টি খাবো, বেগুন নিয়ে এসো। বেগুন নিয়ে আসো, আদা খাও বেগুন और किचू লিট্টি চোখা आइस पेट बैठ। কিছু খাও। এই তোর বাগিয়ে মেরে নিকাল। उनकी पेटी में कुछ है? हाँ ये एटेक्स वगैरह परवा ले ले तो। हाँ एटेक चाहिए। নিম্বু নিয়ে এসো, নিম্বু লাগে। अबे कितना किल रहा है, पता है कितना सारा किल। ये सामने बंदा है, पूरी नहीं।
खत्म। सोए सदा ओए ओए वो पीछे पड़ रही उन्हें ने पीछे कोई और पेल दे। तेल दिया हां ऐसे दिसी असो तो ऑयल दिए 15 दिया नेट कर रहा हूँ। अरे Awesome. Awesome. क्या यार स्पाइडी, तू मैरिट कम अबे कमाने के लिए पूछा था क्या मेरा? तो बे मौली वॉली से जला जला के मार रहे हैं मेरे से। तो सोचा तले चले पड़े आप तेल का दिए कौन बता गेस्ट गेस्ट हां जी खाली स्नाइपिंग नहीं हां दियो 30 गेस्ट पूरा धार के लग स्पाइडी ने मेरा मैरिट कमा दिया उसने। भूत का मुंह निकाल दिया मार के, बता। आजा इधर की तरफ, आगे की तरफ। तुम कोड में गेला होता उसको मां तो क्यों जब क्या धोखा तो क्या बोला वो हो गया तू बोला मैं एक्सप्रेस में ऐसे पावर जाने हाँ ना, तेरा आने में साला पता नहीं 1 घंटा क्यों लग जाता है। क्या देने बोलता ना लैंड नहीं लैंड पूरा का बोलता है अबे Watch यार out! चला उधर से यार। मैं स्मोक की तरफ स्कोप लगा के जा रहा था। भूत पता नहीं वहाँ पे कहाँ से है। साले वो उधर की तरफ है। हाँ सीधे की तरफ, सीधा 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 नीचे की तरफ भी था तेरे। ओ मैं डिएगो रिवाइव हो गया होगा बंदा, देख। पूरा Awesome. उसका शॉट निकाल दिया पकड़ ले। नहीं तो बेटी दाग दाग हो जाओ। स्क्वाड है क्या?
एंजॉय। लेकिन हम खराब Awesome. Awesome. सामने झोपड़पट्टी फायर कर बंदा है सामने झील में। हाँ यहीं पे बंदा है सामने। अरे सामने एक इधर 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 यहाँ पे झील पे है। इधर सामने पेड़ के पास ये। हाँ इधर ही खड़ा होके मार, खड़ा होके मार, उधर ही लेटा हुआ है। और कर दे, और कर दे, और एक जो जितने भी कर दे, जितने भी कर दे। बाहर को बाहर को बाहर को मार, बाहर सामने ही है। हाँ। Victory belongs to us. Victory belongs to us.